আসসালামু আলাইকুম বন্ধুরা আজকে আমি একটা ফেসবুকে কবিতা দেখলাম কবিতায় আর কি তো কয়েকটা ছাত্রী একটা সোশ্যাল মেসেজ দেওয়ার চেষ্টা করছে তো কবিতাটা কী লিখেছে আমি জানি না কিন্তু তার ভেতরটা কতটা জঘন্য হলে এই ধরনের কবিতা লিখতে পারে সেটা একটু দেখুন पापा ने हैप्पी बर्थडे पर मोबाइल दिलवाया था ऑनलाइन हो गई पढ़ाई किस्तों पर मंगवाया था पढ़ो बेटियों बढ़ो बेटियों हमने मन में ठाना था दुनिया कर लेगी मुट्ठी में दुनिया को दिखलाना था उसी मोबाइल से वो लड़की इंस्टाग्राम चलाती है पढ़ती नहीं पढ़ाती है वो दिन भर रील बनाती है वो पापा की परी आजकल इतनी ज्यादा सोशल है पर्दा घर को कर डाला जैसे कोई होटल है आजादी पाकर सहजादी आसमान में झूल गई इतनी ज्यादा बोल्ड हो गई संस्कार भी भूल गई हाथों पर दिल टैटू कभी बनाती है पढ़ती नहीं पढ़ाती है वो दिन भर रील बनाती है बाकी सब खुल्ला खुल्ला पर मोबाइल में लौक लगे कोई मोबाइल चाहिए तो उस लड़की को शौक लगे मम्मी पापा हफ्तों जिससे बात नहीं कर पाते हैं, रोज हजारों मैसेज उसको गुड मॉर्निंग के है आते हैं गुड मॉर्निंग का उत्तर देते गुड नाइट हो जाती है पढ़ती नहीं पढ़ाती है वो दिन भर रील बनाती है उसके कुछ फॉलोअर जैसे मैं खाने के रिंद हुए ना जाने कितने बुड्ढों के ठीक मोतिया बिंद हुए एक फॉलोवर ऐसा था जो सबसे पहले आता था तारीफों के पुल बांधा करता था नहीं लगाता था उसकी तारीफे सुनकर वो फूले नहीं समाती थी पढ़ती नहीं पढ़ाती है वो दिन भर रील बनाती है केवल एक विस्कौल में चिड़िया खस गई जाल में उसे मिल गया सहजा प्यार हुआ इतना ज्यादा घर की देरी रील आंग गयी आखिर वह अपने लन प्रेमी के संग भाग गई अब घर वाले ढूंढ रहे हैं कहीं नजर नहीं आती है पढ़ती नहीं पढ़ाती है वो ढूंढ रील बनाती है दिल पापा का तोड़ गई माँ की ममता छोड़ गई जिसके खातिर लड़की अपने सारे रिश्ते तोड़ गयी जिसा प्यार का उतर गया तो सब गड़बड़ झाला निकला आखिर में वो शहजादा अब्दुल पंचर वाला निकला फिर में वो शहजादा अब्दुल पंचर वाला निकला এই কথাটার মানে কি জানেন মানে ফেসবুক দেখে আর কি বলবো মাঝে মাঝে মনটা খারাপ হয়ে যায় কারণ প্রত্যেকটা মানে প্রায় ভিডিওতে মানে বিশেষ একটা কমিউনিটিকে এভাবে মানে ধরা হয় না যে দেশে যত ঝামেলা ঝঞ্ঝট সব কিছুর দায়ের একটা কমিউনিটিকে করতে চাইছে আপনারা বুঝতে পারছেন অবশ্যই আমি কার কথা বলছি মানে এত ঘিনা মধ্যে ভরা আছে না মানে কিছু বলার নেই মানে ভেতরটা যে আর কতটা জঘন্য এরকম বলতে পারে সেটা মানে আর কি বলবো আমি আমি এদের বলবো না আমি এরই কথা হলো কারণ আমরা অনেকের সঙ্গে চলি হ্যাঁ অনেকেই আমাদের সঙ্গে চলে কিন্তু সবার মেন্টালিটি এরকম নয় কিন্তু কিছু কিছু মানুষ আছে এদের মধ্যে বলবো আমি এটা তো যাদের মেন্টালিটি এত এতটা জঘন্য হতে পারে আর আমি এটা ডিনাই করছি না যে আমাদের মধ্যে কেউ এরকম ক্রাইম করেন না আমাদের মধ্যেও কিছু খারাপ লোক আছে কিন্তু এই জন্যে একটা কমিউনিটিকে ব্লেম করা তো ঠিক নয় আর আমাদের মধ্যে যদি একটা কেস ভয় আমি বেশ কিছু কমিউনিটি দেখাতে পারি যার মধ্যে এগুলো কেস মানে অনেক বেশি আছে আরও কিন্তু আমরা তো কাউকে ব্লেম করছি না